Hello and welcome everyone. So in this video, we'll start with our next topic, that is our topic number 6, known as miscellaneous problems based on distance. So as our miscellaneous problems, they are based on distance. Okay, so before entering into the topic, if I ask you questions related to distance, now what's the formula for distance? We know that distance is equal to greater coordinate minus smaller coordinate, right? Distance ka formula hota hai. Greater coordinate minus smaller coordinate. So if we take one example, okay, एक simple सा basic example लेके start करते हैं. If I say that there are two points, those are A and B, and the coordinate of A is 7 and the coordinate of B is 5, means we have two points, those are A and B, and the coordinate of that respective points are कितना 7 and 5 respectively. Means can I say 7 and 5 में greater number क्या है? 7. So we can say that 7 minus 5 करेंगे तो हमें distance between those both points का answer मिल जाएगा. Yes, मतलब 7 minus 5 करेंगे answer कितना आएगा? 2. So we can say that distance between AB is nothing but equals to कितना units? 2 units. Okay, time waste नहीं करते हैं. Let's start with the very first sum based on it. Coordinates of, come on, read it very carefully. Coordinates of point L on a number line is 7. Find the coordinates of points which are at the distance of 7 units from points, from point, dusra kaun sa point hai hamara, point L. Okay, so read it very carefully once again. Coordinate of point L, means ek point L hai jo kis pe hai, on a number line. Okay, let us assume one number line over here jisme point L aata ho aur uska coordinate kya hai? 7. Okay, so till now we have one number line over here, and in that case we have one point L, and the coordinate of point L is kitna hai? 7. Find the coordinate of point which are at a distance of kitna? 7 units. Achha, 7 units means ye type ke sansan humne pehle bhi bahut baar kiye hai, right? Okay, to hume find karna hai, find the coordinates of points which are at a distance of kitna units? 7 units from point L. Matlab L se kitni duri par points honi chahiye? 7. Means can I say 7 ki duri pe ya to wo right side hoge ya to wo left side hoge, or else we can say it as it may be towards positive or it may be towards negative as well. मतलब दोनों cases आ सकते हैं. Okay, let's take one by one. Let's see, make it one by one. अगर हम लोग positive की तरफ जाते हैं, means कहने से towards right side जाने वाले हैं हम लोग, कितना जाना पड़ेगा? 7. Okay, let's take it one by one over here. 1, कितना जाना है? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. Okay, let us assume the point over here is A. और उसका कोऑर्डिनेट क्या है हमें पता नहीं, लेट इट बी एक्स. अच्छा, हम कौन सी तरफ आगे बढ़े हैं? इज इट पॉजिटिव और नेगेटिव? पॉजिटिव, तो हम लोग ऊपर लिख के रखते हैं हमारे समझने के लिए, पॉजिटिव. ओके, पॉजिटिव साइड. तो ये तो हमने पॉजिटिव साइड गए, कितना डिस्टेंस? वी ट्रैवल्ड अ डिस्टेंस ऑफ 7 यूनिट. सो कैन आई से एल से लेके ए वुड बी नथिंग बट इक्वल्स टू कितना यूनिट्स? 7 यूनिट्स, है ना? ओके, सो कैन आई से हमने पॉइंट ए को अज्यूम किया है. Yes, we have assumed the point A towards positive side of point L. कितना? 7 units. So assume करते हैं तो हमें वो पहले लिख के बताना पड़ता है, right? Okay, let's solve it. कहने से हमने कौन सा point assume किया? Just L. So we can say that let A be the point on कौन सा side? Is it positive side or is negative side? Positive side. Let A be the point on positive side of कौन सा point? Of point L at a distance of कितना units आगे गए हम लोग? at a distance of 7 units. Okay, can I say L से लेके A का distance भी हमें पता है? Yes, we know it. कितना है? 7. पूरा distance कितना है? 7. But in that case, we have a coordinate of point L as 7, but we don't know the coordinate of point A, and that's what we are supposed to find, है ना? जो पॉजिटिव साइड 7 के डिस्टेंस पे जो भी पॉइंट है वो फाइंड करना है, नेगेटिव साइड 7 के डिस्टेंस पे जो भी पॉइंट है वो भी फाइंड करना है. मींस वी आर सपोज्ड टू फाइंड दिस पर्टिकुलर पॉइंट, दिस पर्टिकुलर कोऑर्डिनेट एंड द नेक्स्ट कोऑर्डिनेट व्हाट वी विल बी हैविंग इन फ्यूचर. ओके, सो लेट्स वर्क ऑन द पॉइंट ए टू द वेरी फर्स्ट. ओके, सो एल और ए में इफ आई नीड टू अप्लाई द फॉर्मूला ऑफ डिस्टेंस, द फॉर्मूला ऑफ डिस्टेंस इज नथिंग बट ग्रेटर कोऑर्डिनेट माइनस स्मॉलर कोऑर्डिनेट. मींस वी नो दैट यहाँ पर ग्रेटर कोऑर्डिनेट आता है और स्मॉलर कोऑर्डिनेट आता है. अब मुझे बताओ, व्हाट वुड बी द ग्रेटर कोऑर्डिनेट इन दिस केस? इज इट 7 और एल्स एक्स? तो क्या मतलब, सिंपल हाथ रख दो, जो हाथ राइट साइड वाला है वो हमेशा ग्रेटर रहेगा. मींस कहने से
कौन सा आप राइट साइड में आ रहा है x, मींस वी कैन से इट एज x इज ग्रेटर देन 7. सो इफ x इज ग्रेटर देन 7 देन अपने फॉर्मूला फॉर डिस्टेंस इज वी कैन डिस्टेंस बिटवीन l से लेके a, सो डिस्टेंस बिटवीन l a वुड बी इक्वल टू ग्रेटर कोऑर्डिनेट माइनस स्मॉलर कोऑर्डिनेट. नाउ व्हाट इज ग्रेटर कोऑर्डिनेट, कौन है x से 7 है x माइनस स्मॉलर कोऑर्डिनेट क्या है 7. सो डू यू नो द डिस्टेंस बिटवीन l से लेके a, l से लेके a का डिस्टेंस पता है? यस वी नो इट, दैट इज 7. कहने से हमने वैल्यू को सब्सटीट्यूट किया है तो विल राइट द रीजन इज सब्सटीट्यूटिंग वैल्यूज. ओके आगे तो सिंपल बेसिक एल्जेब्रा है, क्या करता है कहने से माइनस 7 इधर से इधर चले आएगा तो इट वुड बी प्लस 7. सो 7 पहले से है, 7 प्लस 7 वुड बी इक्वल टू x. सो नाउ व्हाट इज 7 प्लस 7, दैट इज नथिंग बट 14 इक्वल टू x. सो देयरफॉर द वैल्यू ऑफ x इज नथिंग बट कितना हुआ 14 यूनिट्स रेस्पेक्टिवली. सो कहने से हमें कौन से साइड वाला आंसर आ चुका है, वी गॉट अ आंसर ऑफ टुवर्ड्स पॉजिटिव साइड. ओके लेट्स मेक इट टुवर्ड्स नेगेटिव साइड एज वेल. अच्छा हमें फिर से कितना डिस्टेंस ट्रैवल करना है, फिर से कितना डिस्टेंस जाना है नेगेटिव साइड, इट्स ऑलवेज बी अ 7. सो लेट्स गो टुवर्ड्स नेगेटिव साइड, 1 2 3 4 5 6 एंड लास्ट ओवर हियर इज 7. ओके लेट इज अज्यूम द पॉइंट ओवर हियर बी एस बी एंड उसका कोऑर्डिनेट हमें पता नहीं है, लेट इट बी वाई रेस्पेक्टिवली. ओके लेट्स सॉल्व इट एंड क्लियर इट वेरी क्लियर. कहने से हमने राइट साइड वाले को भी अज्यूम किया है, वो पॉइंट ए था जिसका कोऑर्डिनेट क्या था एक्स एंड वी गॉट द वैल्यू ऑफ एक्स इज इक्वल टू 14. सो वी कैन से इट एज ए का कोऑर्डिनेट क्या है 14. बट सेम केस मुझे पीछे की तरफ करना पड़ेगा, दैट इज टुवर्ड्स कौन सा साइड, नेगेटिव साइड है ना, नेगेटिव साइड. ओके अच्छा यहां पर कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है हमने, वी ट्रेवल द डिस्टेंस ऑफ 7 यूनिट्स राइट, 7 यूनिट्स पीछे की तरफ आया. सो कहने से अगर आगे जाओ या पीछे जाओ, मैंने एक पॉइंट अज्यूम किया है राइट ओवर हियर. सो नाउ ओवर हियर पॉइंट इज नथिंग बट कौन सा है पॉइंट बी है. सो अगर अज्यूम करते हैं वी हैव टू मेक इट और फ्रेम इट इन अ फॉर्म ऑफ सेंटेंस है ना, पहले लिख के बताना पड़ेगा. सो क्या लिखेंगे, सेम यहां पर क्या लिखा था, लेट ए बी द पॉइंट ऑफ ऑन पॉजिटिव साइड, यहां पर क्या लिखेगा लेट बी द पॉइंट है ना, लेट बी द पॉइंट ऑन कौन सा साइड, नेगेटिव साइड ऑफ पॉइंट एल एट अ डिस्टेंस ऑफ कितना यूनिट्स गाइस, एट अ डिस्टेंस ऑफ 7 यूनिट्स. ओके सो मैंने अभी तक एल का पॉइंट तो पहले से था जो ऑलरेडी मेंशन था क्वेश्चन में एंड बी जस्ट अभी नेगेटिव साइड में मेंशन किया है राइट. तो अगर हमने अज्यूम किया है तो वी हैव टू मेक इट और फ्रेम इट इन अ फॉर्म ऑफ सेंटेंस एज वेल. सो हमने क्या लिखा, लेट बी द पॉइंट ऑन कौन सा साइड, नेगेटिव साइड ऑफ पॉइंट एल एट अ डिस्टेंस ऑफ 7 यूनिट. अच्छा अभी अगर हमें एल से लेके बी का डिस्टेंस की बात करो, सो डू वी नो द डिस्टेंस बिटवीन एल एंड बी, इफ वी नो इट एज कितना 7. सो कैन आई से इफ वी नो द डिस्टेंस वी हैव टू अप्लाई द फॉर्मूला फॉर अ डिस्टेंस एंड द फॉर्मूला फॉर डिस्टेंस इज नथिंग बट ग्रेटर कोऑर्डिनेट माइनस स्मॉलर कोऑर्डिनेट. मतलब यहाँ पर दो कोऑर्डिनेट्स होने चाहिए. सो कैन आई से यहाँ पर दो कोऑर्डिनेट है 7 एंड y. सो राइट साइड वाला नंबर हमेशा बड़ा होता है, सो वी कैन से दैट 7 इज ग्रेटर देन y फॉर दिस पर्टिकुलर सम. ओके सो विल अप्लाई अ फॉर्मूला फॉर डिस्टेंस बट द डिस्टेंस वुड बी इन बिटवीन एल एंड बी. सो डिस्टेंस बिटवीन एल बी वुड बी नथिंग बट इक्वल्स टू ग्रेटर कोऑर्डिनेट माइनस स्मॉलर कोऑर्डिनेट. एल से लेकर बी का डिस्टेंस कितना है, वी नो इट एज 7 राइट, 7 इक्वल टू नाउ व्हाट इज ग्रेटर कोऑर्डिनेट फॉर दिस केस, वी कैन से इट एज 7 माइनस स्मॉलर कोऑर्डिनेट क्या है हमारा बी का जो है वो क्या है 1. सो व्हाट वी हैव डन इज वी हैव जस्ट सब्स्टिट्यूटेड the value, the reason would be substituting values. Now, can I say, ये इधर से इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा. ओके और इट्स यू कैन डू इट एज माइनस वाई, इधर से इधर आया तो प्लस वाई होगा, 7 पहले से है प्लस 7 उधर गया तो माइनस 7. सो 7 माइनस 7 इज नथिंग बट कितना 0 और 0 को कोई यूनिट नहीं होता है. सो वी कैन से इट एज y का वैल्यू इज ऑलवेज इक्वल टू कितना 0, यूनिट नहीं आएगा. सो डू आई गॉट द वैल्यू ऑफ x, यस वी गॉट इट एज 14 and also we have got the value of y is equal to kitna 0, means we can say it as last mein hum likhenge ek statement ke taur pe, therefore the coordinate of point a is kitna aaya hai value 14, therefore the coordinate of point a is 14 and the coordinate of point b is 0. So this was the sum jo humne apne pehle bhi bahut baar kiya hai, iske same to related sums right. So is baar humne find kiya distance between a and b jo positive side mein the and नेगेटिव साइड में भी थे, तो हमने दोनों तरफ क्या किया, वी हैव जस्ट अज्यूम द वैल्यूज. ओके ओके लेट्स सॉल्व द नेक्स्ट क्वेश्चन ओवर हियर.
problem number 2. Just read the question very carefully. In each of the following week, decide whether the relation of betweenness exists or not. हमें betweenness हो रहा है या नहीं हो रहा है, we have to decide it, okay? Betweenness exists or not among the given points. Name the points which lies between two points. So for the very first sum over here is distance between PR पता है जो कितना है 7, distance between PQ पता है जो कितना है 10, and distance between QR पता है जो कितना है 3 respectively. So we have 3 distance over here. Those are 7, 10 and 3 respectively. And what we are supposed to do in this particular sum, we are supposed to find that betweenness exists or not. Betweenness exists हो रहा है या नहीं हो रहा है. So याद फिर हम क्या करते थे उस particular type of questions में, हम खाली बड़े पार्ट को साइड में रखते थे, मतलब 7, 10 और 3 में सबसे बड़ा वैल्यू क्या है 10. So 10 को साइड में रखते थे और बाकी दो छोटे पार्ट को क्या करते थे, एड करते थे 7 एंड 3. So अगर एड करके सेम आता है मतलब कोई बीच में आ रहा है, और अगर एड करके सेम नहीं आता है मतलब बिटवीन इज एग्जिस्ट नहीं हो रहा है. ओके, लेट्स सॉल्व इट. लेट्स मेक इट वेरी क्लियर विद एन एग्जांपल. वी हैव डिस्टेंस बिटवीन पी क्यू, राइट? डिस्टेंस बिटवीन पी क्यू कितना है 10. ओके, लेट्स सॉल्व इट. सॉल्यूशन पर डिस्टेंस बिटवीन पी क्यू इज इक्वल टू कितना दिया है 10 यूनिट्स, जो कौन बोला है गिवन, एंड लेट इट बी इक्वेशन नंबर 1. ओके, फ्यूचर में काम आएगा हमें, लेट इट बी इक्वेशन नंबर 1. सो कहने से हमने अभी तक फ्रेम में खाली 10 को लेके आया एंड 7 एंड 3 स्टिल पेंडिंग, राइट? तो कहने से 10 को हमने पहले लेके आया, इट इज नथिंग बट अ ग्रेटर डिस्टेंस. नाउ वी हैव लेफ्ट अप विद टू स्मॉलर डिस्टेंस, दोस आर 7 एंड 3. तो दो छोटे डिस्टेंस को क्या किया जाता है हमारे केस में, ऐड करते हैं. ओके, लेट्स ऐड बोथ दिस केसेस. दोस आर डिस्टेंस बिटवीन, किसको इसको ऐड करेंगे, डिस्टेंस बिटवीन पी आर प्लस ऑफ डिस्टेंस बिटवीन क्यू आर, है ना? हम दोनों को क्या करेंगे, ऐड करेंगे, दोस आर 7 एंड 3. So it would be equal to 7 plus 3. Now what is 7 plus 3? It's nothing but 10. So we can say it as distance between PR plus distance between QR is equal to 10. Or last time we have units. Now let's put it in a box and let it be equation number 2 over here. So equation 1 or equation 2 ka value same aaya hai ki alag hai? Equation 1 ka value hai 10 units and we have equation 2 ka value as 10 units. So, can I say right side वाली दोनों values equal है? So, we can conclude it as from पहला एंड दूसरा, from 1 and 2, right side वाली अगर एक दूसरे से equal है, तो we can say it as left side वाली भी equal होगे. So, distance between PQ, किसको equal होगा? यहाँ पर left side वाला कौन है? Distance between PR plus distance between QR. Okay? तो can I say distance between PQ अकेला आया है? मतलब वो सबसे बड़ा रहेगा. मतलब अगर हमें draw करना है line, okay? अगर ड्रॉ करना है, मींस वी कैन से दैट पी पहले रहेगा एंड क्यू विल बी द लास्ट पॉइंट. अगर पी और क्यू फ्रेम में लेके आए हैं, बट यहाँ पर कितने पॉइंट्स है टोटल, पी क्यू एंड आर, मतलब आर बच गया. सो अगर पी और क्यू आगे पीछे रहेंगे तो आर कहां पर रहना चाहिए, बीच में. सो कहने से यहाँ पर बिटवीननेस एग्जिस्ट हो रहा है, यस. अगर बिटवीननेस एग्जिस्ट हो रहा है तो ये बताना है कि विच पॉइंट इज इन बिटवीन दोज टू पॉइंट्स. सो वी कैन से दैट देयरफॉर पॉइंट आर is in between किसके किसके बीच में आ रहा है, P and Q. So we can say that point R is in between P and Q respectively. मतलब पहले केस में तो हमने सॉल्व कर दिया कि बिटवीन इज एग्जिस्ट हो गया. We have three points, those are 7, 10 and 3 respectively. So सबसे बड़े पार्ट को हमने 10 लिखा है, let it be equation number 1, उसको छोड़ दिया. पर बाकी दो छोटे छोटे पार्ट्स को क्या किया हमने, ऐड किया. ऐड करके वैल्यू क्या आया 10. We got two similar, two same quantities of values in both the equations. Those are 10 and 10 respectively. अगर right side वाले equal है, so we can say that left side वाले भी equal हो गए, तो left side वाले equal हो गए. So left में अकेला बंदा कौन है? That is distance between P Q. तो अगर line बनेगा तो उसमें P और Q आएगा, and the point R which is remaining would be in between P and Q. So we can say it as therefore point R is in between point P and Q respectively. Okay, let's सॉल्व वन मोर सम बेस्ड ऑन इट, ताकि हमें एग्जैक्ट आइडिया आ जाए एग्जैक्टली क्या करते थे हम पहले इस क्वेश्चन में. द सेकंड क्वेश्चन, डिस्टेंस बिटवीन पी, डिस्टेंस बिटवीन ए बी इज 16, डिस्टेंस बिटवीन सी ए इज 9 एंड डिस्टेंस बिटवीन बी सी इज 7. मतलब अगेन यहाँ पर थ्री पॉइंट है, बट सबसे बड़ा पॉइंट क्या है, 16. ओके, लेट्स सॉल्व इट. कहने से अगर हम सॉल्यूशन की बात करें तो सबसे बड़े पार्ट को, दैट इज डिस्टेंस बिटवीन ए बी को, डिस्टेंस बिटवीन ए बी ऐसे ऐसे लिखेंगे जो कितना है हमारे केसेस में 16 यूनिट्स. नाउ लेट पुट इट इन अ बॉक्स एंड लेट इट बी इक्वेशन नंबर
वन टू बी सेफर साइड। अभी नेक्स्ट दो जो छोटे वैल्यूज बच गए हैं दैट इज 9 and 7, हम क्या करेंगे दोनों को एड करेंगे। ओके, लेट्स ऐड बोथ द इक्वेशन, बोथ द डिस्टेंस, दैट इज डिस्टेंस बिटवीन सी ए प्लस डिस्टेंस बिटवीन बी सी। सो दोनों को एड करेंगे, मतलब 9 + 7 ऐसे करेंगे। सो डिस्टेंस बिटवीन सी ए ऐसे कैसे प्लस डिस्टेंस बिटवीन बी सी ऐसे कैसे वुड बी इक्वल टू 9 + 7 व्हिच इज नथिंग बट 16 यूनिट्स। नाउ लेट पुट इट इन अ बॉक्स एंड दिस वुड बी आवर रिजल्ट नंबर 2। ओके, दोनों इक्वेशन का वैल्यू सेम आया क्या लगा, सेम आया। सो वी कैन से दैट फ्रॉम पहला एंड दूसरा, फ्रॉम 1 and 2 वी गॉट सिमिलर वैल्यूज, वी गॉट आइडेंटिकल वैल्यूज इन बोथ द इक्वेशंस। राइट साइड वाले इक्वल है तो वी कैन से दैट लेफ्ट साइड वाले भी इक्वल है। लेफ्ट साइड में यहां पर कौन आ रहा है, डिस्टेंस बिटवीन ए बी अकेला आ रहा है। राइट साइड में, लेफ्ट साइड में यहां पर कौन आ रहा है, डिस्टेंस बिटवीन सी ए प्लस ऑफ डिस्टेंस बिटवीन बी सी। सो अकेला यहां पर कौन है, दैट इज डिस्टेंस बिटवीन ए बी। तो अगर लाइन बनेगा तो उसमें पहले क्या रहेगा ए, लास्ट में क्या रहेगा बी, जो बच गया वो पॉइंट क्या है हमारा सी। सो वी कैन से दैट सी हमारा कहां पर रहेगा, बीच में। सो एट द एंड वी कैन कंक्लूड इट एज देयरफॉर पॉइंट सी इज इन बिटवीन, जिसके जिसके बीच में आ रहा है, देयरफॉर पॉइंट सी इज इन बिटवीन ए एंड बी, दैट्स ऑल, है ना। तो हमने अभी देखा कि बिटवीन एग्जिस्ट हो रहे थे या नहीं हो रहे थे, राइट। सो दोस वेर द कपल ऑफ सम्स बेस्ड ऑन बिटवीन इज वेदर बिटवीन इज एग्जिस्ट और नॉट। लेट्स हैव द नेक्स्ट टाइप ऑफ एग्जाम्पल, दैट इज प्रॉब्लम नंबर 3। ड्रॉ द फॉलोइंग फिगर अकॉर्डिंगली टू द गिवन इन्फॉर्मेशन एंड आंसर टू द क्वेश्चंस। और हमें आंसर करना है टू द रिक्वायर्ड क्वेश्चंस। द वेरी फर्स्ट ओवर हियर इज व्हेन P'Q'R, ऐसी कंडीशन हमें जब भी दिखती है तो हमें क्या याद आता है, हमने पहले भी किया, राइट। P'Q'R अगर है, सो वी कैन से दैट पी क्यू और आर ये तीनों पॉइंट्स है जो क्या है, कोलिनियर है। क्या है गाइस, कोलिनियर। इफ यू हैव कोलिनियर मतलब कोई ना कोई तो बीच में रहेगा, और पर्टिकुलर ऑर्डर से जाए तो पी क्यू और आर में पी पहले आएगा, क्यू बीच में रहेगा और आर एट द एंड। वी हैव सम वैल्यूज, दैट इज डिस्टेंस बिटवीन क्यू आर इक्वल्स टू 11, डिस्टेंस बिटवीन पी क्यू इक्वल्स टू 3, एंड वी आर सपोज टू फाइंड डिस्टेंस बिटवीन पी आर। सो वी हैव लेंथ ओवर हियर, लेंथ पी क्यू आर का वैल्यू, लेंथ पी क्यू का वैल्यू, लेंथ पी आर का वैल्यू, दैट्स इवन क्वाइट सिमिलर टू व्हाट वी हैव डन फॉर द डिस्टेंस एज़ वेल। सो अगर हमें पी क्यू और आर की बात करें, सो इफ आई ड्रॉ वन लाइन ओवर हियर, पी पहले क्यू लास्ट बीच में और आर लास्ट में है। फॉर दैट केस लेट्स सॉल्व इट वेरी क्लियरली। पहले से पी क्यू और आर अगर एक ही लाइन में आ रहे हैं सो दोस पॉइंट्स आर कोऑर्डिनेट। सो सबसे पहला चीज होना चाहिए, सॉल्यूशन करेंगे हम स्टार्ट। देयरफॉर पॉइंट्स पी क्यू एंड आर आर कोऑर्डिनेट, यस। फॉर्मूला है हमें क्वेश्चन में पता है, गिवन। ओके, डू वी हैव सम वैल्यूज इन द क्वेश्चंस, यस वी हैव इट, दैट इज लेंथ क्यू आर टू बी एज इक्वल टू 11 यूनिट लिखते हैं थोड़ा रिस्पेक्ट देने के लिए। नेक्स्ट वैल्यू व्हाट वी हैव ओवर हियर इज लेंथ पी क्यू टू बी इक्वल टू 3 यूनिट्स, और ये भी हमें क्या बताया, कहां से मिला, गिवन। लेट इट लेट द रीजन बी एज गिवन। ओके, सो कैन आई से अगर हम दोनों पार्ट्स को ऐड करते हैं, इफ वी ऐड पी क्यू प्लस क्यू आर हमें क्या मिलेगा, हमें बड़ा पार्ट मिलेगा, दैट इज पी आर। सो सेम वही करना होगा जो हम ऐड करेंगे बड़े दो छोटे पार्ट्स को, तो हमें बड़ा पार्ट मिलेगा। यहां पर दो छोटे पार्ट्स क्या है, पी क्यू एंड क्यू आर, लेट्स ऐड इट। लेंथ ऑफ पी क्यू प्लस ऑफ लेंथ ऑफ क्यू आर वुड बी इक्वल टू, बड़ा पार्ट क्या है, लेंथ ऑफ पी आर। ओके, अभी हमें क्या करना चाहिए, वी हैव टू जस्ट सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज, है ना, और आंसर आ जाएगा। सो डू वी हैव पी क्यू फॉर दिस केस ओवर हियर, यस वी हैव इट। कितना है, 3 प्लस ऑफ, डू वी हैव लेंथ क्यू आर, लेंथ क्यू आर का वैल्यू पता है, यस वी हैव इट 11 टू बी इक्वल टू लेंथ पी आर का वैल्यू पता है क्या हमें, नो, वी आर जस्ट सपोज टू फाइंड लेंथ की पी आर। सो पी आर रिमेन एज इट इज, हमने क्या किया, वी हैव जस्ट सब्स्टिट्यूटेड द वैल्यू, द रीजन वुड बी सब्स्टिट्यूटिंग वैल्यूज। नाउ इट्स 3 + 11, 3 + 11 इज नथिंग बट 14 इक्वल टू लेंथ पी आर। सो ऐसा लिखना शुभ होता है, राइट। सो एट द एंड वी कैन सी इट एज देयरफॉर लेंथ पी आर का वैल्यू इज इक्वल टू 14 यूनिट्स, है ना, एंड एट द एंड हम क्या करेंगे, बॉक्स में लिख देंगे। सो व्हाट वी हैव डन फॉर दिस केस, हमें P'Q'R पता था, विच इंडिकेट्स, विच सिमिलरली इंडिकेट्स दैट दोस 3 पॉइंट्स आर कोलिनियर, तो हमने पहले लिखा कोलिनियर। नेक्स्ट वी हैव सम वैल्यूज, तो हमने वैल्यूज भी लिख कर रख दिया, एंड द रीजन फॉर दोस कंडीशंस आर गिवन। हम दो छोटे पार्ट्स को ऐड करते तो बड़ा पार्ट्स आता है, एंड में हमने क्या किया था, सब्स्टिट्यूटेड द वैल्यूज, सब्स्टिट्यूट करके सिंपल बेसिक एल्जेब्रा सॉल्व किया और हमें आंसर मिला लेंथ किसका, लेंथ पी आर।
ओके लेट्स हैव वन मोर सम बेस वाले सेम सेम इसी के रिलेटेड एक और सम लेते हैं. व्हेन पी डैश क्यू डैश आर, अगेन हमारे केस में पी डैश क्यू डैश आर ही है एंड लेंथ क्यू आर का वैल्यू इज नथिंग बट 3.7, लेंथ पी क्यू का वैल्यू इज 2.5 एंड वी आर सपोज टू फाइंड लेंथ पी आर. ओके हमें एक लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा, उस लाइन में पी क्यू और आर ऐसे केस में ऑर्डर रहेगा. सो इन दिस केस डू वी नो द वैल्यू ऑफ पी क्यू, यस वी नो इट दैट इज 2.5. डू वी नो द वैल्यू ऑफ क्यू आर, यस वी नो इट दैट 3.7. ओके व्हाट वी नो अबाउट द पॉइंट्स, द पॉइंट्स ओवर हियर आर कोलिनियर. कहने से पॉइंट्स क्या है हमारे केसेस में, कोलिनियर. सो लेट्स सॉल्व इट. सॉल्यूशन पार्ट में अगर हम आए तो वी कैन से दैट पॉइंट्स, कौन से पॉइंट्स है गाइस, पॉइंट्स पी क्यू एंड आर आर गाइस क्या है बोलो, कोलिनियर. फॉर्मूला द रीजन वुड बी गिवन, वी हैव सम वैल्यूज दैट इज लेंथ क्यू आर टू बी इक्वल टू 3.7 यूनिट्स लिखेंगे रिस्पेक्टिवली एंड लेंथ पी आर, सॉरी लेंथ पी क्यू इक्वल टू 2.5 अगेन यूनिट लिखेंगे थोड़ा रिस्पेक्ट देने के लिए. लेट द रीजन बी एज गिवन, क्योंकि ये सारी दोनों कंडीशन हमें कहां पता, गिवन में पता, द रीजन वुड बी गिवन. ओके लेट्स प्रोसीड फर्दर, फर्दर हम आगे बढ़ेंगे. फ्रेंड्स अभी क्या करना चाहिए, दो छोटे पार्ट्स को ऐड करेंगे. लेट्स ऐड इट, लेंथ पी क्यू प्लस ऑफ लेंथ क्यू आर वुड बी इक्वल टू द लार्जेस्ट पार्ट दैट इज आर लेंथ पी आर. ओके अभी हमें क्या करना चाहिए, वेरी गुड, क्या करेंगे हम, स्मार्ट है हम सब, सब्स्टिट्यूट करेंगे वैल्यूज. वी हैव लेंथ पी क्यू, यस वी हैव इट, कितना है 2.5 प्लस लेंथ क्यू आर, लेंथ क्यू आर का वैल्यू पता है, अगेन वी हैव इट 3.7 इक्वल टू लेंथ पी क्यू ऐसे का ऐसे. द रीजन वुड बी हमने क्या किया, वैल्यू को सब्स्टिट्यूट, द रीजन वुड बी सब्स्टिट्यूटिंग वैल्यूज. नो नाउ व्हाट वी आर सपोज टू डू, वी आर सपोज टू ऐड बोथ दोस कॉन्स्टेंट टर्म, दोस आर 2.5 प्लस 3.7. ओके जस्ट ऐड इट, ऐड इट और हेल्प मी आउट, 7 प्लस 5 कितना होता है गाइस, 7 प्लस 5 इज 12, पॉइंट के नीचे पॉइंट, के नीचे पॉइंट ही रहेगा. 3 प्लस 2 5 प्लस 1 6, सो आंसर फॉर द केस इज 6.2, बट ऐसा लिखना शुभ होता है या अशुभ होता है, अशुभ. सो एट दी एंड हम क्या लिखेंगे, देयरफॉर लेंथ पी आर का वैल्यू इज इक्वल टू 6.2 यूनिट्स और एट दी एंड हम इसमें कंक्लूड करेंगे बॉक्स के अंदर. सो दोस वर टू कपल ऑफ क्वेश्चंस बेस्ड ऑन बिटवीननेस, राइट. अब हमें पॉइंट्स कोलिनियर दिए थे एंड वी आर जस्ट सपोज टू ऐड बोथ स्मॉलर क्वांटिटी, तो हमें वो लार्जर क्वांटिटी इजीली दिखता है. नेक्स्ट हम क्या करते हैं, वैल्यू को सब्स्टिट्यूट और एंड में हमें आंसर मिल जाता है. ओके लेट्स हैव द लास्ट एग्जांपल बेस्ड ऑन इट और रिलेट करो क्वेश्चन, पढ़ो ध्यान से. द पॉइंट्स ए बी एंड सी आर ऑन अ नंबर लाइन, आर ऑन अ लाइन सच दैट डिस्टेंस ए सी का वैल्यू इज 10 यूनिट्स, डिस्टेंस सी बी का वैल्यू इज 8, देन फाइंड डिस्टेंस बिटवीन ए बी, थिंक ऑफ ऑल पॉसिबिलिटी. नाउ गाइस सेम काइंड ऑफ क्वेश्चन हमने बहुत पहले भी किया है, राइट. ओके मैं चाहूंगा कि आप सब वीडियो को पॉज करो एंड जस्ट ट्राई टू सॉल्व इट बाय योरसेल्फ. ओके लेट्स सॉल्व इट, लेट्स मेक इट वेरी क्लियर विद द सॉल्यूशन पार्ट. व्हाट वी हैव विद अस, वी हैव पॉइंट्स ए बी एंड सी ऑन अ लाइन. यहां पर क्या बोला, ऑन अ लाइन, अ लाइन मतलब वो एक ही लाइन में आ रहे थे पॉइंट्स. अगर एक ही लाइन में सब पॉइंट्स आते हैं तो कह रहे हैं दोस पॉइंट्स आर वेरी गुड कोलिनियर. सो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, पॉइंट्स, कौन से पॉइंट्स है गाइस, पॉइंट्स ए बी एंड सी आर क्या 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 कोलिनियर है, बोलो क्या है गाइस, कोलिनियर. गाइस कौन बोला, रीजन ओवर हियर इज गिवन, वी हैव सम वैल्यूज टू बी गिवन ओवर हियर एंड दोस वैल्यूज आर डिस्टेंस बिटवीन, कौन से वैल्यूज है गाइस, पहला है डिस्टेंस बिटवीन ए सी का एंड दूसरा है डिस्टेंस बिटवीन सी बी का. डिस्टेंस बिटवीन ए सी का वैल्यू कितना है, डिस्टेंस बिटवीन ए सी इज नथिंग बट 10 यूनिट्स एंड नेक्स्ट वैल्यू व्हाट वी हैव ओवर हियर इज डिस्टेंस बिटवीन सी बी टू बी इज इक्वल टू कितना, 8 यूनिट्स. दोनों भी केस कहां पर पता है, गिवन. बट एट द एंड हमें क्या बोला है, थिंक ऑफ ऑल ऑप्शंस, व्हाट आर ऑल ऑप्शंस ओवर हियर, इफ यू हैव 3 पॉइंट्स एंड दोस 3 पॉइंट्स आर कोलिनियर. फॉर दिस पर्टिकुलर सम वी हैव 3 पॉइंट्स, दोस आर ए बी एंड सी. अगर हमें ए बी और सी में तीनों ऑप्शंस देखना है, हमें ऑप्शंस देखना है, मींस दोस ऑप्शंस आर 3 टाइप्स, है ना, 3 टाइप के ऑप्शंस हो गए. मतलब क्या, ए बीच में हो सकता है, बी और सी आजू बाजू रहेंगे पहला ऑप्शन, बी बीच में हो सकता है, ए और सी आजू बाजू होगी सेकंड ऑप्शन, सी बीच में होगा, ए और बी आगे पीछे रहेंगे थर्ड ऑप्शन. सो दोस आर द 3 ऑप्शंस फॉर दिस पर्टिकुलर सम, लेट्स टेक इट वन बाय वन. सो सबसे पहले हम लेते हैं केस नंबर 1 और केस नंबर 1 में हम कंसिडर करेंगे, कंसिडर कौन सा केस, लेट द केस ओवर हियर बी ए डैश बी डैश
सी मतलब ये क्या इंडिकेट कर रहा है, ए पहले है, बी बीच में है और सी लास्ट में। मतलब अगर हम हमारे समझने के लिए एक लाइन ड्रॉ करते हैं, ओके, सो ए वुड बी ओवर हियर, बी वुड बी ओवर हियर एंड सी एनीवेयर है। सो कहने से हम छोटे पार्ट्स को ऐड कर देंगे तो बड़ा पार्ट आ जाएगा। ये पहला केस है हमारे लिए, राइट। सो दो छोटे पार्ट्स की बात करूं तो दो आर डिस्टेंस बिटवीन ए बी प्लस डिस्टेंस बिटवीन बी सी टू बी इज इक्वल टू डिस्टेंस बिटवीन ए सी, ऐसा कुछ हो, ऐसा कुछ होगा, राइट। नेक्स्ट वुड बी क्या करेगा, वैल्यू को सब्स्टिट्यूट व्हाट वी हैव विद अस, वी हैव लेट ए बी, राइट, ए बी है क्या, नो, वी आर सपोज टू फाइंड डिस्टेंस बिटवीन ए बी, तो ए बी की जगह पर ए बी रहेगा प्लस वी हैव बी सी, यस वी हैव बी सी का वैल्यू कितना, बी सी सी बी इज वैल्यू से एट टू बी इक्वल टू डिस्टेंस ए सी, डू वी हैव इट, यस वी हैव इट, दैट इज सेट, क्या किया, सब्स्टिट्यूटिंग वैल्यूज, द रीजन वुड बी सब्स्टिट्यूटिंग वैल्यूज। नेक्स्ट क्या करना चाहिए, आगे हम सिंपल बेसिक एल्जेब्रा करेंगे, प्लस एट उधर गया तो माइनस एट, सो डिस्टेंस बिटवीन ए बी वुड बी इक्वल टू 10 माइनस एट, सो नाउ इट इज 10 माइनस एट, इट्स वेरी सिंपल गाइस, इट्स इक्वल टू 2 मिनट्स। सो मैंने से फर्स्ट केस में हमें एक वैल्यू मिला है डिस्टेंस बिटवीन ए बी का एंड दैट इज नथिंग बट 2 यूनिट्स, बट इस केस में हमने किसको बीच में लिया, गाइस बी को बीच में लिया। सो नेक्स्ट केस में हम कुछ और चीज बीच में लेंगे, सो कंसिडर केस नंबर 2, और केस नंबर 2 में हम कंसिडर करेंगे सेफर सेट, बी बीच में ले लिए, अभी ए बीच में लेते हैं, मतलब पहले से बी और सी आगे पीछे रहेगा और ए बीच में रहेगा। हमारे समझने के लिए एक लाइन ड्रॉ करते हैं, दैट केस बी ए और सी, ये क्रोनोलॉजी फॉलो हो रही है, मतलब बी पहले, ए बीच में और सी लास्ट में। इन दिस केस व्हाट वी डू हियर इज विल ऐड बोथ टू स्मॉलर क्वांटिटीज, राइट। सो दोनों स्मॉलर क्वांटिटीज क्या है, दोज आर डिस्टेंस बिटवीन ए बी प्लस अब डिस्टेंस बिटवीन ए सी वुड बी इक्वल टू बड़ा पार्ट, क्या है वो हमारे लिए, बी से लेकर सी, सो इट वुड बी डिस्टेंस बिटवीन बी सी। नेक्स्ट केस में हम क्या करेंगे, विल जस्ट सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज व्हाट वी हैव विद अस, डू वी हैव वैल्यू डिस्टेंस बिटवीन ए बी, नो वी डोंट हैव इट, हमें वही फाइंड करना है डिस्टेंस बिटवीन ए बी एसी, एसी का वैल्यू पता है, यस हमें पता है, दैट इज 10 इक्वल टू डिस्टेंस बिटवीन बी सी, डू वी हैव इट, यस वी हैव इट, क्लियर, क्या किया, सब्स्टिट्यूटिंग वैल्यू, द रीजन वुड बी सब्स्टिट्यूटिंग वैल्यू। नेक्स्ट केस में कहेंगे 10 प्लस सी इक्वल टू उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, सो इट वुड बी डिस्टेंस बिटवीन ए बी, 8 पहले से माइनस 10, सो डिस्टेंस बिटवीन ए बी का वैल्यू वुड बी नथिंग बट कितना गाइस, 8 माइनस 10, अच्छा 8 माइनस 10, कहने से बड़े नंबर को छोटे नंबर से माइनस करना है, छोटे नंबर को बड़े नंबर से, 8 छोटा है के बड़ा है, 8 के बाद में सेंड किया प्लस, यहाँ पर क्या माइनस, प्लस माइनस क्या होता है माइनस, 10 माइनस 8 कितना होता है 2, बट अ साइन ऑफ ग्रेटर नंबर, कहने से 10 बड़ा है, 10 के बाद में साइन माइनस है, तो इसका आंसर कितना है माइनस 2 यूनिट्स। बट क्या डिस्टेंस कभी नेगेटिव में होता है, नो, सिंस वी कैन से इट एज डिस्टेंस कैन नॉट बी नेगेटिव, राइट, डिस्टेंस कैन नॉट बी नेगेटिव, सो देयरफॉर वी कैन से दैट ये हमारा केस बी डैश ए डैश सी, ये पॉसिबल है क्या, नहीं, इज नॉट पॉसिबल। हमने ऐसे रीजंस पहले क्यों नहीं लिखे, क्योंकि उस केसेस में वैल्यू पॉजिटिव आ रहा था, तो दोज आर ट्रूली एक्सेप्टेबल, राइट। नेक्स्ट केस में हमने अज्यूम किया वहां पर नेगेटिव में वैल्यू आया, एंड वी नो इट एज डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स कैन नॉट बी नेगेटिव, ओके गाइस, क्या अनुसरण पूरा हो चुका है, नो, अभी तक हमने बी को बीच में लिया है, ए को बीच में लिया है, केस नंबर 3 अभी तक पेंडिंग है, राइट, ओके, लेट्स कंसीडर केस नंबर 3, और केस नंबर 3 में हम कंसीडर करेंगे जो लास्ट में बीच में पॉइंट बच गया, दैट इज सी, सो वी कैन से दैट सी अगर बीच में है तो ए पहले रहेगा और बी लास्ट में रहेगा। समझने के लिए हम लाइन ड्रॉ करेंगे, एंड इन दैट लाइन द फर्स्ट पॉइंट वुड बी ए, बीच में सी रहेगा, लास्ट में बी रहेगा, क्या करेंगे, विल ऐड बोथ टू स्मॉलर क्वांटिटीज, दोज आर डिस्टेंस बिटवीन ए सी प्लस डिस्टेंस बिटवीन सी बी, एंड द लास्ट वुड बी द लार्जेस्ट पार्ट, दैट इज डिस्टेंस बिटवीन ए बी। आगे क्या करना चाहिए, हमें सिंपल सब्स्टिट्यूट करना है, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, राइट, लेंथ ए सी का वैल्यू पता है हमें, यस वी हैव इट, दैट इज 10, प्लस वी नो द वैल्यू ऑफ सी बी, यस वी नो इट, 8 इक्वल टू डिस्टेंस बिटवीन ए बी, राइट, हमने क्या किया वैल्यू को सब्स्टिट्यूट, द रीजन वुड बी सब्स्टिट्यूटिंग वैल्यूज, ओके, 10 और 8 दोनों सब्स्टिट्यूट कर दिया, नाउ इट इज 10 प्लस 8 गाइस, इट्स 18 इक्वल टू डिस्टेंस बिटवीन ए बी, ऐसा लिखना शुभ नहीं होता है, सो डिस्टेंस बिटवीन ए बी वुड बी नथिंग बट कितना यूनिट्स, 18 यूनिट्स। सो कहने से लास्ट केस में भी हमारा वैल्यू पॉजिटिव आया है, यहां पर भी वैल्यू पॉजिटिव आया है, यहां पर भी वैल्यू पॉजिटिव आया, बट इस केस में वैल्यू क्या आया, नेगेटिव, विच इज नॉट एक्सेप्टेबल, सिंस डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स कैन नॉट बी नेगेटिव,
मतलब केस नंबर टू हमारे केस में पॉसिबल नहीं है, तो पॉसिबल नहीं है तो सॉल्व नहीं करने का क्या, सॉल्व नहीं करने का था नहीं, वी हैव टू सॉल्व इट, सॉल्व करना पड़ेगा। तीनों केस को सॉल्व किया है, पॉजिटिव वैल्यूज आर एक्सेप्टेबल एंड नेगेटिव वैल्यूज आर इग्नोर्ड। सो दोज वर द सम्स बेस्ड ऑन दिस पर्टिकुलर सेशन। तो ये सारे पर्टिकुलर सम्स जो हमने किए, जस्ट मेक श्योर कि आप सारे सम्स से एक साथ गुजर रहे। एंड लास्ट पार्ट, ये तीसरा सम, फोर्थ सम, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू सॉल्व इट। ओके, सो ये सारे क्वेश्चंस को एक बार ध्यान से सॉल्व करना, एंड दैट्स इट। थैंक यू।